दोस्तों ये जादूगर जैसे इस पाइप में कबूतर को डालता है उसी पाइप से बहुत सारे कबूतर बाहर निकल जाते हैं, जिसे देखते ही ये आदमी चौंक जाता है और जादूगर को चूमने लगता है। तब ये जादूगर बोलता है अपने कबूतर को ले जाओ वरना कहीं उड़ जाएंगे। और फिर ये दूसरा लड़का बोलता है जादूगर साहब मुझे ये आम डबल करवाने हैं। तब ये जादूगर बोलता है तेरा 2 आम से पेट नहीं भरेगा। और ये जादूगर अपने जादू पढ़कर इस आम को पाइप में डालता है तो दूसरी तरफ 4 आम निकलते हैं, जिसे देख ये लड़का चौंक जाता है और अपने सारे आम उठाने लगता है। जिसके बाद ये लड़का इस जादूगर से अपने कोल्ड ड्रिंक को डबल करने के लिए बोलता है और फिर ये जादूगर इसके कोल्ड ड्रिंक को डबल करने लगता है। और फिर ये चौथा लड़का अपने सारे पैसों को डबल करवाता है। लेकिन इस लास्ट वाले लड़के ने क्या डबल करवाया उसे देखने से पहले जन्नत और स्वर्ग माँ के कदमों में है। जो इस बात को मानते हैं केवल वही इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट्स में ये वाला दिल जरूर भेजें। लास्ट में लड़का जादूगर से लड़की निकालने के लिए बोलता है, तब ये जादूगर इसे पीटने लगता है।